guys, welcome or welcome back to my channel. I am Muskan and I hope you all are safe and doing great. So if you are watching my video for the first time, please take a moment to subscribe my channel and don't forget to hit the bell icon for my videos prior notification. So in today's video, I'm going to share something new with every one of you that कैबिन क्रू के क्या जो एग्ज़ाम्स होते हैं, जो ट्रेनिंग के टाइम पे वो अपने एग्ज़ाम्स देते हैं, जब वो इंटरव्यू में सेलेक्ट हो जाते हैं, उसके बाद जो उनकी ट्रेनिंग होती है एंड देन उसके बाद जो उनके वो सारे हार्ड एग्ज़ाम्स होते हैं, क्या वो एक ही बार होते हैं या फिर हर साल होते हैं? क्योंकि कई लोगों को लगता है कि यार बस ट्रेनिंग के एग्ज़ाम्स दे दो देन तो फिर कोई टेंशन नहीं, हम अप्लाई करना शुरू कर देंगे। सो गाइस, क्या आपको पता है कि कैबिन क्रू के एग्ज़ाम्स हर ईयर्स होते हैं या फिर नहीं होते हैं? तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ ये सारी चीज़ें इन डिटेल शेयर करूंगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा एंड वीडियो को एंड तक देखिएगा। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स स्टार्ट विद द वीडियो। गाइस, कैबिन क्रू की जॉब एक ऐसी जॉब होती है जहाँ आपको एक हर छोटी से छोटी चीज़ के लिए ट्रेन किया जाता है, वेदर इट्स योर फर्स्ट एड, फायर फाइटिंग, एफसेक, सेफ्टी और एनी अदर थिंग। हर छोटी छोटी चीज़ के लिए आपको इतने अच्छे से पढ़ाया जाता है बिकॉज यू आर ट्रेन टू हैंडल एनी सिचुएशन ऑन बोर्ड। तो इस चीज़ के लिए ही कैबिन क्रू की क्या हर साल ट्रेनिंग होती है या हर साल उनके एग्ज़ाम्स होते हैं? अगर उनकी हर साल ट्रेनिंग होती है तो क्या अगेन वही 3 मंथ्स की ट्रेनिंग होती है या फिर उससे ज़्यादा होती है या उससे कम होती है? तो गाइस, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि सपोज ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कैबिन क्रू की एक पर्टिकुलर टाइम बाद होती है। सपोज अगर हमें देखा जाए, जैसे कैबिन क्रू का मेडिकल जो टेस्ट होता है वो हर 3 साल बाद होता है। उसके बाद अगर हम देखा जाए जो कैबिन क्रू की सेफ्टी होती है वो हर 1 साल बाद होती है। हर 1 साल बाद उनको उसका एग्ज़ाम देना होता है, उसकी पूरी ट्रेनिंग लेनी होती है एंड देन उसका एग्ज़ाम देना होता है। बट गाइज, कुछ ट्रेनिंग ऐसी होती है जिसका पीरियड 2 इयर्स बाद का होता है, किसी का 3 इयर्स बाद का होता है। जैसे आपके मेडिकल टेस्ट का जो होता है वो 3 इयर्स का होता है कि आपने जैसे इस साल कराया, देन आपका जो नेक्स्ट मेडिकल टेस्ट होगा वो 3 साल बाद होगा। आपको फिर से फुल बॉडी का मेडिकल टेस्ट करवाना पड़ेगा बिकॉज एयरलाइन वांट टू चेक कि आप फिजिकली फिट हो या नहीं हो। 3 साल में कहीं आपने अपनी हेल्थ का ध्यान रखा है या फिर नहीं रखा है। अगर हम एग्ज़ाम्स की बात करें तो गाइज येस, जो भी एग्ज़ाम्स आप अपने ट्रेनिंग के टाइम पे देते हो वो आपके हर साल होते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपकी कौन सी चीज़ कब एक्सपायर हो रही है। सपोज़ जैसे लास्ट ईयर जो मैंने एग्ज़ाम दिया था वो अभी अगेन मेरा इस साल एग्ज़ाम होने वाला है। उसके लिए मुझे आई गेस 1 वीक की ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी एंड देन उसका मुझे एग्ज़ाम देना होगा। एंड सेम वे में सारे एग्ज़ाम्स होते हैं बट ट्रेनिंग पीरियड चेंज हो जाती है। सपोज़ किसी हर एयरलाइन का ऑलमोस्ट 3 मंथ्स का ट्रेनिंग पीरियड होता है। तो गाइज, अगर आप अपने वापस एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो उस टाइम पे आपका ट्रेनिंग पीरियड कभी 1 वीक या ऐसे ही हो जाता है, उससे ज़्यादा वो एक्सीड नहीं करता है बिकॉज आपको ऑलरेडी पता है कि आपको क्या, फ्रेशर्स के लिए इतनी ज़्यादा ट्रेनिंग रखी जाती है बट आप ऑलरेडी अब एक्सपीरियंस हो तो आपके लिए ईजी भी होगा कि आप पेपर दे सको बिकॉज आपने जो भी चीज़ें पढ़ी हैं वो आप 1 साल से फ्लाई करते आ रहे हो तो आपको काफ़ी नॉलेज ऐसे ही मिल जाती है। तो गाइज, जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं ना, चाहे वो आपके ट्रेनिंग के टाइम पे जितने एग्ज़ाम्स हैं सबका अपने डिफरेंट पीरियड होता है। कुछ एग्ज़ाम्स आपके 2 साल बाद होते हैं, कुछ आपके 1 साल में ही हो जाते हैं, हर साल होते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके हर साल नहीं होते, हर साल आपके एग्ज़ाम्स होते हैं, आपका लाइसेंस अपडेट होता है, देन ओनली आप फ्लाई कर सकते हो। तो कैबिन क्रू की जॉब इट्स नॉट लाइक कि आपने एक बार एग्ज़ाम दिया देन ख़त्म एंड अब आप शांति से अप्लाई कर सकते हो। यू हैव टू गिव एग्ज़ाम, जब तक आप इस फील्ड में हो यू हैव टू गिव योर एग्ज़ाम एवरी ईयर। हर साल आपको आपके एग्ज़ाम्स देने होते हैं। आपको ट्रेनिंग के लिए जो भी आपका बेस है वहाँ पे जाना होता है, वहाँ पे आपको जाके वही फॉर्मल्स पहन के आपकी ट्रेनिंग अटेंड करनी होती है एंड देन उसके बाद आप वहाँ पे एग्ज़ाम्स देते हो। सो मे बी आप में से काफ़ी लोगों को नहीं पता होगा कि कैबिन क्रू की ट्रेनिंग के जो एग्ज़ाम्स होते हैं वो हर साल होते हैं। मे बी आप में से काफ़ी लोगों को इस चीज़ के बारे में पता होगा। सो मैं ये चीज़ बहुत टाइम से आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी जो आज की वीडियो में मैं शेयर कर चुकी हूँ। सो आई होप कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। एंड अगर आप इसके अलावा और कुछ और पूछना चाहें तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। So guys, this is all for today. I hope you guys like this video and find this video helpful and informative. If yes, then do like and share this video. Share it with your friends and family. And if you want to ask something, just feel free and comment down in the comment section, or you can message me on Instagram. Side में मेरा Instagram handle है. Please do message me there. I will text you for sure. And do follow me as well on my Instagram ID.
So guys, this is all for today. Please do like, share, subscribe and comment on my channel. Bye bye.